पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये है 3055 ट्रांजिस्टर का डबल चैनल वाला एम्पलीफायर, जिसमें साउंड नहीं आ रहा है। कस्टमर का कहना है उन्होंने इस पे 12 इंच का 150 वाट का स्पीकर चलाया था, जिसके बाद ये प्रॉब्लम हुआ है। देख सकते हैं ये स्पीकर का वायर आपस में चिपक गया है और यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स भी जला हुआ है। इसका एक चैनल पहले से ही ख़राब था और ये दूसरा भी ख़राब हो चुका है, तो हम आज इसी को रिपेयर करेंगे। तो इसके पीछे का 2 ट्रांजिस्टर जो है ये वाला ख़राब हो चुका था, तो मैंने इसको चेंज कर दिया है। अब मैं इसके ड्राइवर ट्रांजिस्टर को चेक करूँगा। इसके स्पीकर के पॉइंट पे वोल्टेज आ रहा है, जिसकी वजह से उनका स्पीकर भी जल चुका है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं इसका ड्राइवर ट्रांजिस्टर चेक कर रहा हूँ। देख सकते हैं इसका ड्राइवर ट्रांजिस्टर जो है शॉर्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये शॉर्ट हो चुका है। ये तीनों ट्रांजिस्टर ख़राब हो चुका है। अब हम इसके जगह पे दूसरा लगाएंगे। ये मेरे पास है BC 558, तो मैं इसको लगा ले रहा हूँ। वायर जो बहुत छोटा है, जिसकी वजह से बोर्ड इसका नहीं पीछे का 2 ट्रांजिस्टर मैंने इसके पीछे का 2 ट्रांजिस्टर चेंज कर दिया है। अब मैं ये दोनों रेजिस्टेंस चेंज करूँगा, तो मैं पहले इन दोनों को बाहर कर लेता हूँ। तो मैंने दोनों रेजिस्टेंस को बाहर कर लिया है। अब मैं इसके जगह पे नया लगाऊंगा।
तो मैंने रेजिस्टेंस भी इसमें लगा दिया है। अब मैं इसको चेक कर रहा हूँ कि इसके स्पीकर के पॉइंट पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ओके हो चुका है। अब मैं इस पर स्पीकर कनेक्ट करके देखूँगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें स्पीकर कनेक्ट कर लिया है। प्यार में अपनी जान भी हो जाती है चीज पराई दिल में। अब ये बिल्कुल ओके हो चुका है। इतने सारे कंपोनेंट्स ख़राब थे जो चेंज करने पड़े। अब ये बिल्कुल ओके हो चुका है।